Everybody, good evening. सबसे पहले तो दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं. Have a happy Diwali, have a prosperous Diwali, and I hope this Diwali brings a lot of light and prosperity in your life. Have a wonderful year also. It is my pleasure to host a special virtual evening for JK Yog Diwali Gala 2020. Truly an amazing evening is planned for all of you guys. Packed with music, laughter, joy, dance, singing, with lots and lots of fun and divinity. Main hu Karan Wahi, aapka host for tonight. You know, we all know Diwali is the festival of joy and light, the festival of togetherness, the festival of hope. And remembering our culture and values away from India, JK Yog and Radha Krishna Temple of Dallas brings you Diwali Gala 2020. Isse pehle ki main aage badhun, let's have a small video on screen about the Radha Krishna Temple, Dallas, Texas, in USA, and respected Swamiji Mukundanand ji, who is a global spiritual leader, best-selling author, Vedic scholar, and IIT-IIM graduate. Here you go, guys. The magnificent and beautiful Radha Krishna Temple, the headquarters of JK Yog in America, stands as a testimony to the glory of Indian temple architecture. Since its inauguration in 2017, under the leadership of Swami Mukundanand, with the blessings of Jagatguru Kripaluji Maharaj, the temple has served Hindu devotees from all walks of life to cultivate loving devotion to God and service to humankind. The temple offers numerous opportunities to participate in devotional, cultural, spiritual, and educational programs that it conducts every single day of the week. Notably, the temple's classical music leap program, classical dance, Bal Mukund program, leadership for youth, and Toastmasters for public speaking, among others. Even in these uncertain pandemic times, the Radha Krishna Temple, through its online global celebrations of all religious, devotional, and cultural festivities, has nurtured devotion, hope, and cheer for people all around the world. In as little as 3 years, the temple is becoming a noteworthy landmark monument for the global Indian community. In continuation of its endeavor to strengthen, celebrate, and promote the rich heritage of Bharatvarsh, the temple is constructing a state-of-the-art center for Indian culture and education. This phase 2 expansion that is nearing completion is a milestone project that will truly be a gift to Hindus of North America. Swami Mukundanand is a global spiritual leader, best-selling author, Vedic scholar, and IIT-IIM graduate. Swamiji has an exceptional ability to convert ancient yogic knowledge into wisdom for everyday living. He is a founder of various non-profit organizations like a charitable hospital, a naturopathy hospital, spiritual centers across the world, the beautiful Radha Krishna Temple of Dallas, and is presently constructing a university in Odisha. Swamiji is the best-selling author of The Science of Mind Management and 7 Mindsets for Success. He is the founder of the yogic system called JK Yog. By his compassionate and approachable nature, Swami Mukundanand is transforming lives across the world. Ladies and gentlemen, let's welcome Swami Mukundanand
to this virtual event, Diwali Gala 2020. Well, we saw what this night is going to be about. But before we show you the performances and make you laugh and dance, I would like to call the producer and director of this virtual event, Hari Anandji, who is also a renowned singer, composer and music producer of Bollywood. Please welcome Mr. Hari Anandji. Hello ji. Ki haal chaal, ki haal chaal. सबसे पहले तो स्वागत है इवेंट पे, इधर आ जाओ, मेरे पास आ जाओ थोड़ा, मतलब मैं मानता हूँ कोविड चल रहा है लेकिन बट सबसे पहले तो आप मुझे बताओ कि व्हाट केम इन योर माइंड, हाउ दिस एंटायर पर्सपेक्टिव केम कि एक इवेंट करना चाहिए जो वर्चुअल हो, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ट्रैवल थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है, लेकिन आपको इसके बारे में पता क्या चला? आप क्या कभी पहले आपने कभी ये इस इवेंट को देखा है? Have you been to this event? Actually, I am die hard fan of Swami ji. जी. स्वामी मुकुंदानंद जी, मैं उनकी बहुत बुक्स पढ़ चुका हूँ and I am his die hard fan. Then I know about J.K. Yoga, I know about Radha Krishna Temple, Dallas. And recently I visited also to Dallas. Okay. And they every year do this Diwali Gala. Okay. So last year they did and this year they couldn't do it. Obviously. And then when I came back, I thought why not I should produce a show for my guru and for JK Yog. And that's how the plan came and I discussed with them and they gave me green signal to produce a show for them. Superb. So how did you actually connect with these guys? How did you tell them or how did you convince them? Because if you are saying that every year when this event happens, obviously it happens in Dallas. Dallas. It happens live. People come. Yeah. Followers people come. Yes. A lot of people come. Yeah. But how did you actually manage to make them come to a point where they said, okay, do it? Nothing. Absolutely nothing. We just clicked with each other. Okay. And Swamiji is so divine, he's so spiritual. Okay. Unka ek aura hi aisa, maybe he realized after meeting me something that we should do something together. Fair. And maine as a volunteer wahan pe kaam kiya tha thoda time. And wo seva bhav ke andar cheeze phir alag level pe dekh sakte hain. And that's how we connected so well. And it was just planned and just executed. Because dono taraf se hota na, it's a mutual thing. But definitely, it's all because of Swamiji's love and JK Yoga. Looking at their aura. And I think that's the best thing in my life. I have been a disciple of now Swamiji from long time. Okay. And I could meet him and this show is happening. And see, but you are there. No, but I'm sure, yeah, I think for everybody, you know, who's been actually coming for these shows every year, even for Swamiji's followers. All over the world. All over the world. Now they can actually be at their own homes. Yes. And watch the same kind of show. Yes, absolutely. Like they, you know, see it every year. Yes. But सबसे इम्पोर्टेंट चीज मुझे पूछनी है आपसे कि आज आप सिर्फ प्रोड्यूसर हो या परफॉर्म भी करोगे? Yeah, I'm performing also. You're performing also? Yes. चलो, I'm happy that you're performing. But इससे पहले, you know, you go from here, I would just want to take a moment and tell everybody out there that today COVID-19 has definitely changed our thinking and mindset. Realizing the situation is the need of time, wherein the entire world live events are banned. Yeah. So virtual events are taking place. Keeping our culture alive is very important. Very important. As every plant sowing needs water and sunlight, similarly, every mission and vision needs a support and dedication. And there is a very famous saying that the show must go on. Yes. So even in this pandemic situation, the medium is only virtual. That's why we are here to do this for you. Thank you so much, Hari. Thanks a lot. आपको हम perform करते हुए देखेंगे. Yes, absolutely. Thank you so much. Please take your seat. Thanks a lot. Coming up next. जैसे यहां पर सबवे डिलीवर होता है ना, मैकडॉनल्ड डिलीवर होता है, ऐसे हम लोग अपने कजन डिलीवर करते हैं अमेरिका. So that was Hari Anand. He told us all about how this event, this virtual event actually came into existence. And I hope all Swamiji's followers are really, really happy because even this year, like every year, they're going to see the Gala Diwali event. So, isse pehle ki hum ye event shuru kare, main chahunga ki Swami Mukundanand ji, aap please light the diya and if you could start this event with your blessings. Thank you.
when Bhagwan Ram went into the forest, the first night he spent on the banks of the river Tamasa. By the second evening, he reached Ganga Tat at the village Shringaberpur. It was a small tribal village, and the chieftain was Guharaj, Nishad Raj. Nishad Raj could not believe his eyes that the master of the universe was coming to his little village. He felt, I am such a sinner, the Lord will not even look at me. Nevertheless, he lay down prostrate on the floor, offering obeisance, having no hope of receiving shelter at the Lord's feet. But when Sumantra pointed out Lord Ram, he descended from the chariot, he lifted up Guharaj and embraced him. Guharaj was so thrilled on receiving the acceptance and mercy of Lord Ram. He went running to inform his villagers. These villagers were just returning from their hunt, from gathering fruits and berries, and from cutting firewood and bringing it back. Guharaj told them, look, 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 who has come? We spent our whole life on the banks of the Ganga. We could not get purified. Today, that Lord from whose lotus feet the Ganga emanates has himself arrived. Go and offer your pranam to him. These humble tribal villagers came with all their faith and started making their offerings. Somebody was presenting fruits and berries. Somebody was presenting firewood or whatever they had hunted. And Lord Ram was smiling away. He was looking more at the love of the giver than the gift of the lover. At that time, Mother Sita also broke into a smile, thinking, how merciful my Lord Karuna Nidhan is. So this is the spiritual realm where the bhav is most important. A few weeks ago, a Bollywood music director, composer, producer, singer, he came over to Dallas, having been inspired by the videos and the philosophy, and said, Swamiji, I have found the goal that I was looking for. I wish to serve. Subsequently, he came to know of the noble cause, the Center for Indian Culture and Excellence, and was inspired to do something. Now, during pandemic times, he had come here to Dallas and he returned. And then he contacted his fellow artists, the biggest artists in their field nationwide. And he said, Yaar, mujhe apne guru ke liye kuch karna hai, I need your help. Now look at the bhav of those artists. They said, you are doing it for Diwali. In bhakti bhav, we will do it for you complimentary. They forsaked the lakhs of rupees that they would have charged otherwise. And together they created a world-class production. Now the question arose that this Diwali gala, which we have been holding year after year, physically, in the town of Dallas, the Dallas Diwali Gala, which is now going to be done online for the first time, on which channel would be presented? So I said, where is the question? Present it on my channel itself. Somebody raised an objection and said, Swamiji, on your spiritual channel, you will show Bollywood performances?
I said, it is my duty as a spiritual teacher. Look at the bhav with which they have done it. Now, naturally, if Bollywood stars and producers are going to present something, they are not going to sing bhajans with dholak and manjira like you and I do. Whatever they know, they offer it at the feet of Guru and God. And that is what Lord Krishna has said in the Bhagavad Gita. Yat karoshi yad ashnasi yad juhosi dadasi yat yat tapasyasi kaunteya tad kurushva madarpanam. O Arjun, whatever you do, whatever talents you possess, whatever abilities you have, you offer them in my service. So, through this program, they are going to make an offering to God and Guru with their bhakti bhav. This has been a difficult year with so many dark times for so many people. And their intention is to have some scintillating performances to brighten up people's moods, to cheer them, and to instill optimism in every home and everywhere, wherever this program is watched. So put that nasty intellect away and just get ready to enjoy this offering by the Bollywood artists, filled with their bhakti bhav, and cheer up. Enjoy the evening. Dr. Das Foundation, the grand patron for JK Yoga's social welfare projects. JK Yoga and Dr. Das Foundation join hands for humanitarian projects in the areas of education, healthcare, and promotion of Indian culture. Dr. Das Foundation is a non-profit organization that has been working since the last decade. It's the philanthropic and corporate social responsibility initiative by Dr. Sita Kant Das, the founder and innovator of the probiotics industry worldwide. Dr. Das is the Chancellor and Chairman, Board of Governors of the upcoming Jagatguru Kripalu University in Odisha, India. Under his guidance, the Dr. Das Foundation has recently completed upgradation of the JKU Health and Wellness Clinic. It has also undertaken the establishment of a 400-bed hospital in a phase-wise manner. The Dr. Das Foundation is a patron of the Radha Krishna Temple of Dallas. The beautiful Radha Krishna Temple of Dallas will soon have its Phase 2 expansion, which is the center for Indian culture and education. Since the Bhumi Pujan in May 2020, the construction has been progressing rapidly towards completion. The state-of-the-art 24,000 square feet center for Indian culture and education will be a milestone project for current and future generations in promoting education in Vedic sciences, yogic sciences, and human excellence. The soon-to-be-completed center will celebrate the heritage of Bharatvarsh and be an ambassador for our rich and ancient culture, our sacred devotional practices, and the learning of Sanskrit and other Indian languages. The Center for Indian Culture and Education will be equipped with a modern multi-purpose community hall, smaller festival halls, yoga hall, 6 classrooms for children's classes, dining and kitchen facilities, and much more. As the nucleus of the Indian community, this Radha Krishna Temple's Phase 2 project will truly be a gift to the Hindus of North America.
while we illumine our houses on the outside, let us also ponder over the means for destroying darkness within our hearts. Thank you, Swamiji. And finally, let's begin our show, the JK Yog's Diwali Gala 2020 in a virtual experience. मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में कहा था आज बहुत नाचना गाना मस्ती धमाल हंसी मजाक बहुत कुछ होगा. तो बुलाते हैं हमारे पहले परफॉर्मर को, आवर फर्स्ट परफॉर्मर ऑफ द नाइट. ही इज अ प्रकर्शनिस्ट, अ प्रकर्शन किंग, लोग इन्हें डांडिया किंग भी कहते हैं. एंड ही इज फेमस फॉर हिज व्हील ऑफ ड्रम्स. ही प्लेड इन द कॉमनवेल्थ गेम्स एंड फीचर्ड इन अ कोक स्टूडियो एल्बम. प्लीज वेलकम नैथिक नागरा.
Thank you, Naitik. That was an awesome performance. What a way to start the event. I hope आप लोगों को उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है यहाँ पे, क्योंकि मैं तो लाइव देख रहा हूँ, आप लोग वर्चुअली देख रहे हैं, बट आई एम श्योर द वर्चुअल एक्सपीरियंस इज ऑल्सो समथिंग न्यू एंड समथिंग डिफरेंट एंड रिफ्रेशिंग. तो चलते हैं, या मैं कहूँ बढ़ते हैं हमारे अगले परफॉर्मर की तरफ,
Now that you've heard our percussionist, मैं सोच रहा हूँ, it's time to make you guys laugh. So our next performer is someone who's a very dear friend. I've known him for a really, really long time. You've seen him on many television shows. He actually also plays with a lot of khatron on shows like Khatron Ke Khiladi. But mostly you'll see him making you laugh or laughing himself. And finally, when he writes magic. So bulate hain none other than Balraj Sayal. सर ने दो एक्स्ट्रा बजाई. खैर, थैंक यू सो मच आप सब लोगों का कि आप इतने मुश्किल टाइम में आए हैं. थैंक यू सीरियसली. और बड़ा मुश्किल है यार, ऑडियंस के बिना पाजी बड़ा मुश्किल है, लेकिन करते हैं धीरे धीरे शुरू, है ना. सो नमस्कार, मैं हूं बलराज. और जितने भी लोग मुझे अब YouTube पर देख रहे हैं, उन सब का बहुत बहुत धन्यवाद. और मेरी तरफ से आप सभी लोगों को बिलेटेड हैप्पी दिवाली और एडवांस हैप्पी न्यू ईयर. बिलेटेड इसलिए क्योंकि दिवाली का इवेंट आप लोग के पास हम लोग आके कर नहीं सके, इसलिए आज यहाँ पर परफॉर्म कर रहे हैं डिजिटली. और न्यू ईयर एडवांस में विश कर देता हूँ, क्योंकि पता नहीं नए साल पे भी इवेंट होने हैं कि नहीं होने, जो हालात चल रहे हैं. तो मेरे को लगा सब एक ही बार मौका मिला, सब एक ही बार कर देते हैं. तो क्योंकि पाजी पता क्या है, 2020 में ना कुछ भी प्लान्ड नहीं हुआ. आदमी ने जो जो भी सोचा था कि ये करेंगे, सब कैंसिल हो गया. सब प्लान आदमी के फेल हो गए. बहुत लोगों ने प्लान बनाया होगा, आपने भी, कि ये काम करेंगे, इतने पैसे कमाएंगे, ये करेंगे. आप लोगों ने भी बहुत प्लान किए होंगे. तो इस साल सब अनप्लान्ड हुआ है. आप खुद ही देख लो, विराट कोहली का बच्चा बीट सीरीज में पैदा हो रहा है. वो बेचारे को ऑस्ट्रेलिया से इंडिया आना पड़ रहा है बीट सीरीज में. मतलब कोई टाइम होता था ऑस्ट्रेलिया जाने के लिए, तरसते थे, आज परमिशन लेके घर वापिस आ रहे बेचारे. तो कुछ भी प्लान्ड हुआ नहीं है. हालांकि इसमें विराट की कोई गलती नहीं है, क्योंकि क्रिकेट में क्या होता है ना, हर साल बीसीसीआई अपना कैलेंडर इशू करती है कि टीम इंडिया इस साल ये करेगी. तो इस बार कोरोना था, उन्होंने कैलेंडर इशू किया नहीं, विराट ने अपना प्लान कर लिया. तो आदमी कुछ तो करेगा ना, स्पोर्ट्समैन है, फ्री नहीं बैठ सकता, इतनी एनर्जी कहां लगाएगा बेचारा. बट क्या यार किस्मत पाजी, ऑस्ट्रेलिया से आ रहा है इंडिया अपने बच्चे के लिए. यार कमाल की यार किस्मत है. नहीं वैसे मतलब एक्साइटमेंट है, पहले बच्चे की ऑस्ट्रेलिया से इंडिया आ रहा है. एक हमारे पापा जी लोकल थे, नहीं आ पाए, सच में नहीं आ पाए. छह बच्चे पैदा करने, एक्साइटमेंट कहां से रह जानी. उनका पहला था, वो आ रहा है, सच में नहीं आ पाए थे मेरे पे. लोकल था फिर भी नहीं आ पाए, क्योंकि मैं छठे नंबर पे पैदा हुआ, एक्साइटमेंट नहीं थी. मतलब जब मैं पैदा हुआ ना, तो मेरे को मेरी दादी बताती, कहती तू पैदा हुआ तो पापा मेरे ऑफिस से घर आए, तो दादी ने उनको बोला मुबारक को बेटा हुआ है. कहते अच्छा खाने में क्या बना. एक्साइटमेंट नहीं, छह बच्चे पैदा कर लिए, क्या एक्साइटमेंट रह जाएगी. मतलब हम छह भाई बहन है, मेरे दादे ने 11 किए. मतलब पांच, मेरे पापा जो है वो पांच भाई हैं, छह बहने. उनका कार्ड बना हुआ है अस्पताल का, मैटरनिटी होम का, इनको डिस्काउंट मिलता है हर बच्चे पे अगले साल. इतने बच्चे पैदा किए. जब मैं पैदा होने वाला था ना, तो डिलीवरी के लिए मम्मी को हॉस्पिटल लेके गए. मैं आपको सारी सच्ची बातें बता रहा हूं, क्योंकि भैया ये स्पिरिचुअल लोगों का काम है, तो झूठ नहीं बोलना यहाँ पे. इसलिए जब मैं पैदा होने वाला था ना, तो मम्मी को हॉस्पिटल लेके गए, तो डॉक्टर मेरे पापा को कहता जी आज मैं थोड़ा बिजी हूं, आप खुद ही डिलीवरी करा लो, आपको भी तो काम आ ही गया अब तक. भाई साहब हम पैदा वैदा हुए, बिल बना हॉस्पिटल का, छुट्टी हुई, बिल बना 18,800 रुपये पाजी. तो इन्होंने, पिताजी ने 19,000 रुपये दे दिए डॉक्टर को. डॉक्टर कहता 200 रुपये चेंज नहीं है. कहते कोई नहीं, अगले बच्चे पर एडजस्ट कर लेंगे. सोच देखो आप, सोच. मतलब टिप भी दिया तो अगले बच्चे पे एडवांस बुकिंग कर ली उन्होंने. मतलब डॉक्टर से 200 रुपया लेना था, इसलिए अगला बच्चा प्लान किया, वरना मेरे को छोटे भाई की जरूरत थी नहीं कोई खास. वो 200 के चक्कर में हुआ है, जो भी हुआ है.
एक्साइटमेंट होती है यार, विराट कोहली इंडिया आ रहा है, आपको नहीं लगता ये कुछ नई चीज हो रही है? वैसे इधर इंडिया में बच्चा पैदा होना है, वो ऑस्ट्रेलिया से इंडिया आ रहा है, पाजी दिल्ली वाला है ना, इसलिए इंडिया आ रहा है। पंजाबी होता बीवी को लेके जाता है वहां पे कि बच्चा उधर पैदा होगा, सिटीजनशिप मिलेगी बच्चे को। सच में पंजाबी होता उधर लेके जाता, क्योंकि हम लोगों को बड़ी मोहब्बत है सिटीजनशिप से बाहर की, पीआर से हमको बड़ी मोहब्बत है, वो नहीं जो इधर करते हैं 40,000 रुपए महीना लेके परमानेंट रेजिडेंसी, एक और पीआर भी होती है कनाडा अमेरिका में मिलती है जो, हमको बड़ी मोहब्बत है पीआर से, हम कुछ भी करते हैं विदेश जाने के लिए, आपको तो पता ही है, आप भी विदेश जाके शो लेके आए हो उधर से। पीआर से बड़ी मोहब्बत है यार, हम लोग तो विदेश जाने के लिए कुछ भी करते हैं। आपको मैं बता रहा हूं, एक बार एक पंजाबी आदमी, उसने यूएसए का वीजा अप्लाई किया तो इंटरव्यू आ गई, यूएसए वाले इंटरव्यू लेते हैं, हालांकि लेके भी पता नहीं क्या उखाड़ लिया उन्होंने, सबसे ज्यादा इलीगल लोग वहां रहते हैं, पता नहीं इंटरव्यू लेके क्या उखाड़ लिया उन्होंने, तो वो इंटरव्यू लेते हैं जो जो भी वीजा अप्लाई करता है ना, तो एक पंजाबी आदमी चला गया इंटरव्यू देने, तो इंटरव्यू उसको बिठा के ना सामने पूछ रहा है, कहता हाँ जी कितनी देर का वीजा चाहिए आपको, कहता चाहे 2 मिनट का दे दो, हमने कौन सा वापस आना है। क्लैरिटी होती पूरी क्या करना है जिंदगी में, विदेश जाना है पक्के होना है। आप कभी जाओ ना इंटरनेशनल ट्रेवल करने, आप तो जाते रहते हो, आप सब लोग भी जाते रहते हो, तो वहां ना वो जो एयर होस्टेस होती हैं, वो जो एरोप्लेन की वेटरेस होती जो, वो आपको ना इंटरनेशनल फ्लाइट में ना लैंड करने से पहले एक फॉर्म देती हैं, इमिग्रेशन वाला फॉर्म होता है जो आपको भरना होता है इंटरनेशनल फ्लाइट में लैंड करने से पहले, तो उसमें एक कॉलम होता है पर्पस ऑफ विजिट, होता है ना भाजी, तो सब अपने अपने हिसाब से भरते हैं पर्पस ऑफ विजिट क्या है। मेरा भाई पहली बार जब कनाडा गया ना, तो उसने फॉर्म दिया भरने के लिए, वहां लिखा था पर्पस ऑफ विजिट, उधर भर के आ गया मेम से शादी करके पक्के होना। शुरू माइंड क्लियर है लाइफ में क्या करना है, कोई कंफ्यूजन नहीं है दिमाग में, यही करना है। एक बार तो भाजी मैं आपको बता रहा हूं, इंग्लैंड में ना एक पंजाबी ऐसे मर्डर के केस में अरेस्ट हो गया था, तो उधर उसको फांसी की सजा होगी, तो वो जज होगा कहीं बॉलीवुड का फैन होगा, उसने ऐसे ही पूछ लिया तुम्हारी कोई आखिरी इच्छा, कहता मरने से पहले पीआर करा दो। अब उस चक्कर में फांसी लेट होगी, क्योंकि वो इलीगल था, पहले उसकी शादी कराई, फिर उसके बच्चे पैदा हुए, बच्चे पीआर हो गए, वो नहीं हुआ क्योंकि इंग्लैंड में पक्का नहीं करते ना, वो 10 साल बाद जज ने तंग आके बोला जा यार तू चला जा बस दोबारा मत करियो। इतनी इतना विदेश में ना, इतना हमको क्रेज है ना विदेशों में जाने का, विदेशों में रहने का, सेटल होने का, अलग जज्बात है हमारे फॉरेन से जुड़े हुए पाजी। मतलब मेरे ताया जी का बेटा है, 15 लाख रुपए खर्च करके उसको इटली भेजा, हाँ तो उनको पता ही है हमको कितना शौक है, आधे गए भी होंगे ऐसे सरंगियां सीख के। मेरे ताया जी का बेटा उसको 15 लाख रुपए खर्च करके ना इटली भेज दिया ताया जी ने, तो वो अच्छा खासा तगड़ा था, वो इटली की कबड्डी टीम में ना कबड्डी खेलने लग गया, कबड्डी तो आप सबको पता है ना वो इतने से कच्चे के ऊपर 40 स्पॉन्सर लगे होते हैं जिधर अच्छा ही पहना होता है उन्होंने। मेरे को एक बार किसी ने पूछ लिया, कहता क्रिकेट इतनी अमीर टीम क्यों है, क्रिकेट में बहुत पैसा, कबड्डी में पैसा क्यों नहीं है? मैंने कहा क्रिकेट वालों के पास पूरे कपड़े हैं, 70 स्पॉन्सर यहां लगते हैं, 70 स्पॉन्सर यहां लगते हैं, कबड्डी में पहनते सिर्फ एक कच्छा, कितने स्पॉन्सर लगा लेंगे है ना, छाती पे थोड़ी ठप्पा लगाएंगे, सबवे का इधर, सबवे प्रेजेंट्स कोका कोला का ठप्पा किधर लगाएंगे, इधर ही लगाएंगे ना बेचारे। वो तो एक मैंने देखा कबड्डी का वर्ल्ड कप चल रहा था, एक हिंदुस्तान का प्लेयर रेड कर रहा था, तो उसके यहां स्पॉन्सर लगा हुआ है मैकडॉनल्ड्स। तो वो कबड्डी गेम ऐसी है, क्या कर सकते हैं। तो वो कबड्डी बाजी खैर उसको इटली भेज दिया, वो इटली में जाकर ना इटली की नेशनल टीम से कबड्डी खेल रहा था, तो कबड्डी का वर्ल्ड कप हुआ, तो कबड्डी के वर्ल्ड कप सिर्फ पंजाब में होते और कहीं नहीं होते, पूरी दुनिया की टीमें आती हैं खेलने और सारी टीमों में पंजाबी होते हैं।
ये सच है, जिन लोगों ने नहीं देखा गूगल पे यूट्यूब पे जाके देख लेना, इटली की टीम में 11 पंजाबी, कनेडा में 9, नॉर्वे में 8, पंजाबी में तो खैर होते ही पंजाबी हैं। तो वर्ल्ड कप हुआ, वो इटली की टीम से खेलने आ गए अपने गांव में, उसके बाप ने उसको देख लिया, बंदूक लेके उसके पीछे पीछे भी, तेरे को 15 लाख रुपया खर्च करके इटली भेजा, तू वापिस फिर आ गया। तो विदेशों का अलग क्रेज है हम लोगों को, हम तो 20 लाख रुपया खर्च करके छोटे भाई को अमेरिका सिर्फ इसलिए भेजते हैं कि आईफोन वहां पर 10,000 रुपये सस्ता मिलता है। अलग हमारी मोहब्बत है विदेशों से ना। भाजी मैं आपको बता रहा हूँ, एक ना फिल्म आई थी आप लौट चलें, आपके टाइम की है, मैं बड़ा छोटा था उस टाइम पे, मेरी उम्र नहीं जज करनी आप लोगों ने, बहुत लोगों ने देखी होगी ना फिल्म आई थी कि आप लौट चलें, दादा देखी है आपने? नहीं नहीं, अक्षय खन्ना आए शाबाश, ये काले वाला में बैठा 65 साल का एक आदमी, ऐश्वर्या राय, उन्होंने अक्षय के लिए देखी, आपने ऐश्वर्या के लिए, मैंने जसपाल भट्टी के लिए देखी थी, भट्टी साहब भी थे ना उसमें। अच्छा फिल्म आई थी आप लौट चले, उसमें अक्षय खन्ना हीरो थे, वैसे तो आज की यूट्यूब जनरेशन को यही नहीं पता होगा अक्षय खन्ना कौन है, जिनको पता होगा उनको लग नहीं रहा होगा कि ये भी कभी हीरो थे, पर वो थे। जैसे आज से 20-25-30 साल बाद आप अपने ग्रैंड पेरेंट चिल्ड्रन को बताओगे ना कि देर वॉज कोरोना वंस, ऐसे ही देर वॉज अक्षय खन्ना हीरो वंस, वो उस फिल्म में हीरो थे। तो उस फिल्म की कहानी ऐसे थी कि वो इंडिया से अमेरिका जाते हैं, है ना दादा, अक्षय खन्ना जाते हैं ऐश्वर्या राय के चक्कर में इंडिया से अमेरिका प्यार मोहब्बत के लिए, उनकी उस वहाँ पर कुछ बन नहीं पाता चक्कर, तो वो वहाँ से ना अमेरिका से वापस आ जाते इंडिया। अब इंडिया से अमेरिका गया बंदा लड़की के चक्कर में, अमेरिका से वापस आ रहा है, हालांकि मैं अमेरिका भी बोल सकता हूँ बट मैंने अमेरिका बोलना है, मैं कनाडा भी बोल सकता हूँ, मैंने कनाडा बोलना है, क्योंकि हमें निकनेम लेके ना थोड़ा अपनापन महसूस होता है, सेकंड होम टाइप फीलिंग होती है अपने है। मैं धर्मिंदर भी बोल सकता हूँ बट मैं तुमिंदर ही बोलूंगा, हम अमिताभ बच्चन बोल सकते हैं लेकिन हम अमिताभ बच्चन ही बोलते हैं। हमें भाई मजा आता है पंजाबी लोगों को ना छोटे छोटे नाम लेके मजा आता है, क्योंकि जो सारी दुनिया करती हमने वो नहीं करना, समझ रहे हैं आप, हम भी चाहे तो आइल्स करके 8-8 बैंड लेके डायरेक्ट अमेरिका जा सकते हैं, लेकिन नहीं, हमने मेक्सिको का बॉर्डर पार करके जाना, हमें मजा आता है। ये सिर्फ उनको समझ में आया क्योंकि वो पंजाबी हैं। हमें वो काम करना है जो कोई नहीं करता, हमें एडवेंचर पसंद है पंजाबियों को, नहीं यकीन आता तो किसान आंदोलन ही देख लो आप लोग, जब तक दिल्ली हरियाणा का बॉर्डर खुला था हम लोग पंजाब में बैठे थे आराम से, जिस दिन बॉर्डर सील हुआ हमने उस दिन क्रॉस किया। हमें अलग मजा आता है बॉर्डर क्रॉस करने में, हम वो काम करते हैं जो कोई नहीं करता, वो क्या फायदा भाई, अमृतसर से फ्लाइट में बैठो आइल्स करो, मैं आइलेट्स भी बोल सकता हूँ लेकिन इधर आइल्स बोलना पड़ेगा, पंजाब में आइलेट्स बोलते हैं, आइल्स करो अमृतसर से फ्लाइट में बैठो 26-28 घंटे में अमेरिका, क्या फन है, अमृतसर से फ्लाइट में बैठो जाके पुर्तगाल उतरो, वहां से पैदल जाओ फ्रांस, फ्रांस से शिप में बैठ के वापस पुर्तगाल, मैं पुर्तगाल भी बोल सकता हूँ बट मैंने पुर्तगाल ही बोलना है, फिर पुर्तगाल से जाओ इटली, वहां से जाओ ग्रीस, फिर पता नहीं किधर से घूम घुमा के 6 महीने लगा के पहुंचो मेक्सिको, फिर जाओ अमेरिका। ये है हमारा, क्योंकि अमेरिका जाके करनी तो मेहनत ही है ना, थोड़ी दुनिया तो घूम ले पहले, हमारा वर्ल्ड टूर इस तरीके का होता है। खैर अक्षय खन्ना की बात हो रही थी, कहीं और चले गए, तो अक्षय खन्ना ना वो अमेरिका से जब इंडिया आ रहे थे ना, जब ऐश्वर्या के साथ दिल टूट गया, तो अभी वो होटल छोड़ के ना टैक्सी में बैठ के इंडिया वापस फ्लाइट पकड़ने आ रहे हैं, मेरे साथ मेरा दोस्त थिएटर में फिल्म देख रहा है, हम दोनों, सीरियस बात है, सच्ची कहानी, सौ लगे हम दोनों फिल्म देख रहे हैं, उसको एंजाइटी हुए जा रही है, अलग ही एंजाइटी, उनकी टैक्सी जैसे जैसे एयरपोर्ट की तरफ जा रही है ना, ये अलग ही पैनिक में आ रहा है। मैंने कहा क्या हो गया तेरे को, तू क्यों परेशान है? कहता अमरीका जाके वापिस आ रहे, इसको बोल भाग जा कहीं।
ये तुम लोग को समझ आना नहीं क्योंकि तुमने ये एडवेंचर किए नहीं, ये समझ आना सिर्फ पंजाबी एनआरआई लोगों को क्योंकि उन्होंने ये एडवेंचर किए हैं। जैसे यहाँ पर सबवे डिलीवर होता है ना, मैकडोनल्ड डिलीवर होता है, ऐसे हम लोग अपने कजन डिलीवर करते हैं अमरीका। तो पाजी न्यूयॉर्क पहुँचा दो, आगे से ले लेंगे। तो हमको इतनी मोहब्बत है पाजी, अलग प्यार है हमको फॉरन से, जिस बात बड़े जुड़े हुए हैं हमारे, तो बचपन में ट्रेनिंग शुरू हो जाती है विदेश जाने की। छोटे 4 साल के बच्चे को पूछ लो बड़ा होके क्या बनेगा, कनाडा का पासपोर्ट होल्डर। तुम लोगों में होता है डॉक्टर वकील बनना, हम लोगों में ये होता है कनाडा का पासपोर्ट होल्डर। आपको क्या लगता है कि ट्रंप क्यों आ रहा है? ये अमेरिका वाले खुश थे उससे, ये जब से उसने H3 वीजा बंद किया पंजाबियों की बद्दुआ लगी उसको। विदेश जाने का अलग ही मजा है, विदेशी धरती पाजी अलग ही मोहब्बत है हम लोगों को। विदेश जाने के लिए आप लोग क्या करते हो, क्या करते हैं लोग विदेश जाने के लिए, पता करते ना कैसे जाना है? हमको पता होता कैसे जाना, टोल की सीख। ये तो म्यूजिशियन है हमारे प्रोड्यूसर साहब, इनको पता है। मैं बता रहा हूँ ये जो ट्रैवल एजेंट है इन्होंने बड़ा तंग किया हम लोगों को, इनकी वजह से हम इतने परेशान हुए, हमको फिर आदत पड़ गई। जिसके पास चले पाजी अमरीका जाना है ढोलक सीख ले, पाजी अमरीका जाना सरंगी सीख ले, पाजी अमरीका जाना पियानो सीख ले, किसी ने नहीं बताया पढ़ ले इजी होता है, ढोलक पियानो सरंगी सिखा रहे हैं। पाजी मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा दोस्त हेयर ड्रेसर के वीजे पे गया अमरीका, वहां जाकर टैक्सी चला रहा है। वो ट्रंप भी सोच रहा है 5 हजार हेयर ड्रेसर आगे बाल अपने खुद ही काट रहे पड़ रहे हैं, यार समझ नहीं आ रही क्या चक्कर है। तो ऐसे तो विदेश जाते हैं, इतने धक्के खाते हैं ट्रैवल एजेंटों के बाहर जाने के लिए, 10-10 साल 12-12 साल ट्रैवल एजेंटों के धक्के खाते हैं, बाद में विदेश तो जा नहीं पाते, खुद ट्रैवल एजेंट बन जाते हैं कि चलो मैं तो गया नहीं बेटे को भेजूंगा। यार मतलब हद होती भाजी किसी चीज की। आपको पता है इतना लोगों को वोट बनने का क्रेज नहीं होता हम लोगों को जितना पासपोर्ट बनने का होता है, क्योंकि हमको पता वोट से तो हमने घंटा कुछ बदल देना, पासपोर्ट से बदल देंगे। हाँ हमको पता हमने वोट से तो कुछ बदलना नहीं, पासपोर्ट से बदल देंगे, $1.80 का होता है इससे बदलेंगे, इतना क्रेज होता है हमको। बच्चा पैदा होते ही बच्चे का पासपोर्ट बनवाते हैं सबसे पहले, बच्चे का पैदा होते ही 5 साल की उम्र में, मेरा कजन है उसका 5 साल की उम्र में पासपोर्ट बन गया। अब 5 साल की उम्र में तो सारे बच्चे क्यूट होते हैं, पासपोर्ट बन गया उसका, अब बाहर जाने की प्लानिंग शुरू। 12-13 साल धक्के वक्के खाने के बाद फाइनली अमेरिका का वीजा लगा, अब उसकी शक्ल पासपोर्ट की शक्ल से नहीं मिल रही। उसको एयरपोर्ट पे रोक लिया, 1 हफ्ता डिटेन करके रखा, इसलिए हम लोग डायरेक्ट नहीं जाते पता है, ये सारी कॉम्प्लिकेशन आती है, बॉर्डर क्रॉस करो ये कुछ नहीं होता, इजी काम है उधर से। हमको तो विदेश जाने का इतना ज्यादा क्रेज है, जनरली मैं 2 लाख रुपए लेता हूँ शो के। भाई ने बोला ये शो अमेरिका में टेलीकास्ट होगा, मैं फ्री आ गया। सच बता रहा हूँ, 100 लगे स्टेज की कुंडली बोल रहा। अलग मोहब्बत है भाई हमको विदेशी धरती से, अलग प्यार है। वैसे भी ना विदेश में बैठ के इंडिया की बुराई करने का मजा ही अलग है यार, इंडिया का पॉल्यूशन यार, यार इंडिया का सिस्टम यार, यार इंडिया की ट्रैफिक यार। भाई साहब काम क्या करते, अपना न्यूयॉर्क में इंडियन खाने का ढाबा है, समझ रहे हो आप, इस लेवल के हम लोग। बट भाजी एक्चुअल मैंने एक चीज नोटिस करी है, ट्रैफिक वाकई बड़ा है यहाँ पे, है ना, बहुत ज्यादा ट्रैफिक है। मेरे को तो कभी कभी लगता है कोरोना ट्रैफिक में फंसा हुआ है, नहीं तो कम का निकल जाता वापिस। यार इतना ट्रैफिक मतलब हद होती है यार, दिल्ली से मुंबई आना हो 2 घंटे लगते हैं, कभी कभी एयरपोर्ट से मलाड जाने में भी 2 ही लग जाते हैं। इतना यार ट्रैफिक मेरे को समझ नहीं आता, कहाँ जा रहे हैं ये लोग, किधर जा रहे हैं भाई। न्यूज चैनल खोलो कहते नौकरियां नहीं है, बेरोजगारी बढ़ गई है, शॉपिंग मॉल बंद है, थिएटर बंद है, दुकानों पर माल नहीं बिक रहा, तो ये लोग जहाँ कहाँ रहे हैं, कौन है ये लोग, किधर से आ रहे, कहाँ जा रहे भाई। मैंने दादा रिसर्च करी घर पे बैठ के, तब मेरे को समझ में आया कि ये किन लोगों का ट्रैफिक है।
एक लोग होते हैं दुनिया में बसते हैं हिंदुस्तान में खास करके, चला कहीं दो मिनट घूम के आते हैं, ये उन सालों का ट्रैफिक है, आ जाके दो मिनट गेड़ी मार के आते हैं। हर घर में ऐसा एक होता है, एक वो अपने साथ ले लेता है, ऐसे करते करते आधा इंडिया सड़कों पे। ये वो लोग हैं, उनकी वजह से जाम लगते हैं। मतलब यार हद होगी, इतना ट्रैफिक रोड के ऊपर जाम लगा। मेरे को पता है इसको ट्रैफिक जैम कहते हैं, मैंने जाम ही बोलना है। हमारे लिए जैम होता है किसान वाला जो ब्रेड पे लगा के खाते हैं। इतना ज्यादा ट्रैफिक है हिंदुस्तान में, मैं भी कहां विराट कोहली से चालू हुआ था, किधर किधर पहुंच गए, नहीं मेरा स्टैंड अप न्यूज चैनल की डिबेट वाला ही हो गया, कहां से शुरू हो गए कहां पे खत्म। पूरे हिंदुस्तान में ये न्यूज आजकल चर्चा में है कि विराट पापा बनने वाले हैं। तैमूरू अलग से टेंशन है, कंपटीशन आ रहा है मार्केट में। उसका तो वही है ना, अभी तो उसका वही कंपटीशन होगा, अभी थोड़ी और होगा। अलग यार अलग। मैं तो कभी कभी ये सोचता हूँ, बच्चा कितना नसीब वाला होगा ना जो आंखें खोलेगा सामने विराट कोहली। सोचो बच्चा पैदा हुआ सामने विराट कोहली, मेरे को ये टेंशन ना कहीं वो ये ना बोल दे तुम यहां क्या कर रहे हो, जाओ उधर 400 चेज करना है। 400 बन रहे हैं आजकल। अलग यार बच्चे बड़े स्पेशल होते हैं। पाजी मेरा बचपन भी बहुत स्पेशल था। मैं ना ज्वाइंट फैमिली में बड़ा हुआ, ज्वाइंट फैमिली तो पता है ना आप सब लोगों को, जितने देख रहे हैं, डैलस वाले वालों को शायद ना पता हो लेकिन इधर दहिसर वालों को तो पता ही होगा। ज्वाइंट फैमिली तो पता ही है ना दादा। मैं ज्वाइंट से क्लियर कर दूं कि ज्वाइंट से मेरा मतलब सांझे परिवार से है, नहीं तो आजकल ज्वाइंट का मतलब कुछ और ही है। मैं ना ज्वाइंट फैमिली में बड़ा हुआ पाजी, तो ज्वाइंट फैमिली जो होती है ना, नॉर्थ साइड सेंटर भी चले जाओ आप, तो ज्वाइंट फैमिली को रहने के लिए ना घर लगता है, घर पता है ना सब। आप तो दिल्ली वाले हो, दिल्ली में तो घर होते हैं, ये डैलस वालस में तो कॉन्डो होते हैं, 2.5 करोड़ का कॉन्डो थोड़ी है, कॉन्डोलेंस है वो घर के नाम पे, 2.5 करोड़ रुपए का अपार्टमेंट, 2.5 करोड़ रुपए का घर होते हैं। पहले गेट होता है अपना, सोसाइटी का नहीं, जैसे ही गेट से अंदर जाते हैं फिर पार्क आती है, छोटी सी पार्क आती, मैं पार्क भी बोल सकता हूं भाई, पार्क का अपना मजा है। गेट होता है अपना, सोसाइटी का नहीं, थोड़ा आगे जाओ छोटी सी पार्क होती है अपनी, सोसाइटी की नहीं, थोड़ा आगे जाओ उसमें छोटे छोटे बच्चे खेल रहे होते हैं अपने, सोसाइटी के नहीं, थोड़ा आगे जाओ सुबह शाम आपको 3-4 बुड्ढे तंग करते हैं वो भी सोसाइटी के नहीं। छत होती, छत जब मर्जी आओ अपनी, सोसाइटी की नहीं, साल में एक बार ही खुलेगी, करवा चौथ पे जाओ चांद देख के आओ बंद, अपनी। ये होता घर ज्वाइंट फैमिली का, ये घर होता है। ट्रक खड़ा कर लो घर के अंदर चाहे, इतनी जगह होती। इधर लिया मैंने 2.5 करोड़ में, 5वें फ्लोर पे, गुप्ता और शर्मा के बीच में लटका हुआ हूं मैं भाई, ना फ्लोर अपना है ना छत अपनी, खुशी के मौके पे नाच नहीं सकते नीचे वाले को प्रॉब्लम है, गम में चिल्ला नहीं सकते ऊपर वाले को दिक्कत है, दीवार में कील नहीं ठोक सकते पड़ोसी आ जाते परेशान करने। मैं बता रहा हूं इससे ज्यादा फ्रीडम ना फ्लाइट की सेंटर वाली सीट पे होती। आपको पता होता है हर फ्लाइट में नए लोग मिलेंगे, इधर साले रोज ही सेम। इतनी 2.5 करोड़ रुपए खर्च करके साबुनदानी में रह रहा हूं भाजी मैं, साबुनदानी समझते हो, एक्स्ट्रा पानी भी निकल जाता है जिसमें से, सिर्फ साबुन के लिए बनी है बस, वो उतनी जगह है उसके अंदर। इतना मैं दुखी हूं, मैं इतना ज्यादा परेशान हूं भाजी। घर में मंदिर बनाना है, फोटो टांगेंगे तो मंदिर बनेगा ना, घर एक मंदिर कैसे बनेगा फोटो टांगने से, फोटो टांगने के लिए दीवार में कील लगाना पड़ता है,
कील नहीं लगाने देते। रोज शाम को पूजा करनी होती है, मेरी बीवी फोटो पकड़ती है, मैं पूजा करता हूँ। अगले दिन मैं फोटो पकड़ता हूँ, वो पूजा करती है। गांव से मम्मी का फोन आया, रोज पूजा करते हो? मैंने कहा नहीं, एक दिन पूजा करता हूँ, एक दिन फोटो पकड़ता हूँ। रोज भगवान का नाम लेने वाले महीने में 15 दिन ही ले पाते हैं हम बस। इस चक्कर में इतना मैं परेशान हो गया हूँ ना पाजी उस साबुनदानी से। एक दिन तो हद ही हो गई, हम लोग अपने घर में बैठे, दोस्त वोस्त आए हुए पंजाब से, भाई साहब मेरा दरवाजा खटखटा दिया पड़ोसी ने, कहता आपकी कुकर की सीटियां बज रही हैं 1 घंटे से। मैंने कहा साले मटन है 6 सीटियों में बनता है, हम कच्चा नहीं खाते तेरी तरह पड़ोसियों का, बना के खाते हैं। इतनी म्यूजिक सिस्टम लाउड नहीं लगा सकते? और मैंने कहा खाना खाना है, सीटियां तो बजेंगी। मैं एक दिन तंग हो गया, मैंने गला पकड़ लिया पड़ोसी का, मेरे को लगा मार दूंगा इसको। बीवी मेरी कहती नहीं नहीं देखो बीवी प्लीज, पुलिस पकड़ के ले जाएगी। मैंने कहा इससे ज्यादा फ्रीडम जेल में है, जब मर्जी देख लो, लालू फोन कर देता है बाहर, देखा ना। मैं बता रहा हूं मुंबई में फ्लैट नहीं खरीदना चाहिए, फुटपाथ खरीद लो, सरकार पौधे भी फ्री में लगा के दे। इतनी ज्यादा पाजी, चलो घर में तो प्रॉब्लम है ही, पार्किंग की बड़ी प्रॉब्लम है। आप सबको आती होगी ना पार्किंग की प्रॉब्लम। मैंने देखा है मुंबई के अंदर 1-1 करोड़ रुपए महीना कमाने वाले लोग ना, रात को 12 बजे 5,000 कमाने वाले वॉचमैन के पैर पकड़ रहे होते हैं, भाई गाड़ी लगवा दे यार, कहीं इधर लगा दे भाई, इधर लगा दे, 8 बजे निकाल लूंगा सुबह, भाई प्लीज लगवा दे यार। मैं तंग आ गया एक दिन, मैंने कहा यार ये नहीं होता अपने से। मैंने बिल्डर को फोन किया, मैंने कहा सर पार्किंग चाहिए। कह रहा मतलब? मैंने कहा पार्किंग खरीदनी है। कह रहा 10 लाख रुपए। मैंने पानी पिया थोड़ा सा पहले, तो बैर का सर पार्किंग खरीदनी है? कहता हाँ जी सर 10 लाख रुपए। मैंने कहा साले 50 साल भी अगर मेरी गाड़ी को पुलिस रोड से टो करके उठाएगी तब भी इतना जुर्माना नहीं बनेगा, ऊपर से मेरी पुलिस में जान पहचान अलग से बन जानी है। सर मैं तब सेंट्रो चलाता था, 10 लाख रुपए की पार्किंग मैंने अभी बेची है 90,000 में सेंट्रो। वो मेरे बाप ने बड़ा बोला सेंट्रो मतलब पार्किंग ले ले, वो 15 की बिकेगी। मैंने सेंट्रो 5 की लेकर 90 में बेची है यार। एक तो इतनी बड़ी बिल्डिंग है, ये रहेजा टाइप बिल्डिंगें कितनी बड़ी होती हैं, हमारी वो नहीं है लेकिन बड़ी है। तो इतनी बड़ी बिल्डिंग है ना, मेन गेट से मेरे घर तक आते थे 10-12 मिनट लग जाते पैदल। अब बिल्डिंग में पार्किंग मिलनी नहीं, गाड़ी बाहर पार्क करो, आता ही नहीं कोई घर पे। मेरे दोस्तों से रिलेशन खराब हो गए, कोई पूछता क्यों, मैं क्या बोलूं पार्किंग की वजह से? वो क्या समझेगा कोई? मेरे दोस्त जो पहले कभी खाली हाथ घर नहीं आए, जब भी आते थे ये बियर की पेटियां, ये 3-3 किलो फ्रूट, ये खाने का सामान, खाली हाथ आते हैं। पूछ लो ना क्यों, कहता यार बड़ा चल के आना पड़ता है, पैदल कौन उठा के लाए यार। ये पार्किंग की वजह से ये प्रॉब्लम है। कभी कभी मेरे को लगता है मैं गांव वापस चला जाऊं, गांव अपना परिवार। ओहो हो पाजी, मतलब इतना बड़ा घर होता था हमारा, लोग तो छोड़ो मोहल्ले के कुत्ते भी खुले सोते थे। जितने यहाँ सोसाइटी में कुत्ते होते हैं उससे ज्यादा हमारे एक घर में होते हैं कुत्ते। तो बड़ा शौक है ना सब लोगों को, डॉग का किस किस को शौक है यहाँ पे? शादीशुदा लोगों को तो नहीं होगा। वो हंसा वो आदमी, हाँ तो कहाँ था मैं, कुत्तों पे। कुत्तों से बड़ा प्यार है लड़कियों को आजकल, मेरे वाली का तो बहुत ज्यादा है। मेरा बर्थडे था, उसने केक ऑर्डर किया हड्डी वाला, हड्डी के शेप वाला केक ऑर्डर किया उसने। मैंने कहा बेबी ये क्या है? कहती वो नहीं खाता दूसरा। मैंने कहा मेरा बर्थडे है? कहती तो मैंने कहा ये बता दे मुझे, इसको काटना है कि चाटना है?
सो दिस इज माई टाइम, थैंक यू सो मच, हैप्पी दिवाली, हैप्पी न्यू ईयर सब एडवांस में, थैंक यू सो मच, बहुत मजा आया। कमिंग अप नेक्स्ट, करता हूँ फील मैं होए सीरियसली फोन करता हूँ, अगर मिली ना तो सोच कर मैं फोन करता हूँ, लव सॉन्ग्स करूँ प्ले सेट पोस्ट करता हूँ, 5 साल हो गए तुझे फॉलो रोज करता हूँ, थैंक यू बलवाज या बल्ली जैसे मैं आपको प्यार से बुलाता हूँ, दैट वॉज एन ऑसम परफॉर्मेंस एंड हमेशा की तरह आई थिंक बलराज मेड अस ऑल लाफ, हंसी मजाक तो बहुत हो गया, नाउ आई थिंक वी शुड मूव ऑन टू सम डांसिंग एंड थोड़ा मस्ती थोड़ा धमाका, क्योंकि आई एम श्योर एक बार हमारे परफॉर्मर्स आएंगे तो आप भी नाचने पर मजबूर हो जाएंगे, बिकॉज वी हैव द बेस्ट ऑफ द बेस्ट दैट आवर कंट्री हैज। तो चलते हैं हमारी अगली परफॉर्मेंस की तरफ, या मैं कहूं परफॉर्मेंसेस की तरफ। खैर मैं आपको बता देता हूं कि कौन आने वाला है या कौन कौन आने वाला है। तुषार शेट्टी, तुषार शेट्टी हैज कम ऑन मेनी टेलीविजन रियलिटी शोज लाइक इंडियाज बेस्ट डांसर, ही वाज आल्सो द फर्स्ट रनर्स अप ऑन सुपर डांसर चैप्टर 3, अ कोरियोग्राफर ऑन नच बलिए 9, अलोंग विद हिम इज अ वेरी वेरी फेमस स्टार डांसर कॉल्ड तेजस। अब तेजस कौन है ये तो आप जानते ही हैं, बट मैं आपकी मेमोरी रिफ्रेश कर देता हूं। Tejas has been the runners-up on the reality show Super Dancer Chapter 3. He also played the character of Tiger Shroff's childhood in the movie Munna Michael. Aur in do kamal ke performers ke saath hai kamal ka performer group, the I Am Hip Hop group. Main bata dun ki I Am Hip Hop is a Mumbai-based hip hop dance crew, one of the finest hip hop troupes in India. I Am Hip Hop is known for their hard-hitting choreography infused with breathtaking aerial moves and routines. To zordar taaliyon se swagat karte hain Tushar Shetty, Tejas and the I Am Hip Hop crew. Mic check, bole kya bol rahe le kali boy, kya bol rahe MC Sher, are apan kuch karte na yaar apne public ke liye, karte na aba patel log ke liye bhai, apne paasha log ke liye, oh ek number, किधर हो तुम अभी, बॉम्बे 17 में बात, तुम किधर हो, पास ना है तेरे शूटरों का खास मेरे गली में, अब पूरे शहर की आवाज मेरे गली में, प्रे आती है नमाज मेरे गली में, मापे गाली तो चमाट मेरे गली में, अब पुलिस आई लगी वाट मेरे गली में, एक नंबर सारी बात मेरे गली में, अच्छा वो निकली तेरे गली से पर वो मेरे गली में, ओ मेरे गली में गली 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 में, ओ मेरे गली में गली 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 में, अब पुलिस आई लगी वाट मेरे गली में, एक नंबर सारी बात मेरे गली में। देखो तो इधर मेरे गली में है घर छोटे छोटे, लेकिन जरा देखो दिल में है जगह बेशुमार, दे पुकार कभी भी गली से मदद देने को तैयार, गरीबी चलेंगे लेकिन फरे भी करेंगे, नहीं जले भी तलेंगे लेकिन पटेली रुकेगी नहीं, जहाँ भी चलेंगे बोले हटेला झुकेगा नहीं, क्यों, क्योंकि हटेला है मेरी गली का तरीका सलीका सिकेला है, रोशन चौक के अगली बवाली है, रौनक बॉम्बे की शौली कमाली है, सोबत बहुत मोहब्बत वाली है, दौलत शोहरत जाके कमाले, वो बंटा बची बमाए क्रिकेट पकड़े पटरी पर, बची बची फंसाए किपिट करवे मर्दी पर, छपरे चरवे छपरी देवे इसकी टोपी उसके सर, आड़ी करवे जो भी चेपा चापी उसकी पसी पर, मेरे गली मेरे गली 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 में, ओ मेरे गली मेरे गली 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 में, ओ तेरे शूटरों का खास मेरे गली में, एक नंबर सारी बात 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 मेरे गली में। जब लड़कों के दिलों में तू आग लगा दे बेबी फायर, नकली से नखरे तू करे जब देखे हमें झूठी लायर, काला चश्मा जचता तेरे मुखड़े पे जैसे काला दिल जचता है तेरे चिन पे, अपनी अदाओं से ज्यादा नहीं तो 10-12 लड़के तो मार ही देती होगी तू दिन में, काला चश्मा ओ काला जचदा है, जचदा है कोरे मुखड़े पे, जचदा है कोरे मुखड़े
ਵਿੱਚ ਮੀਚੂ ਪੀਂਦੀ ਵਾਟਕ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਕੈਰਡਾਇ ਦਲ ਦੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਤੇਰਾ ਵਾਈਟ ਟੌਪ ਤੇ ਡੰਡਨ ਨੂੰ denim blue ਦਿਨ ਕੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਤੂਫਾਨ ਹਵਾ ਦਾ ਚੌਕਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲੱਕ ਨਾਲ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬੇਬੀ ਦੇਣਾ ਮੌਕਾ ਸਾਨੂੰ ਬੇਬੀ ਦੇਣਾ ਮੌਕਾ Our next performer is an independent rap artist. Unka ek bahut hi viral song hua tha, Majnu ka Teela. To zordar taaliyon se swagat karte hain Mac Hardy. Ooh, ooh, ooh. La, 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 la.
क्या बता दूं, क्या बता दूं, क्या बता दूं। Hey, hey, what? क्या बता दूं, क्या बता दूं, तेरे लिए जाना मैं आशिक वारा सा हूं। डरता हूँ, डरता हूँ, कभी किसी को ना बना ले अपना खाम खातू। गवारा हूँ मैं, चाहता हूँ ऐसे की जब तू 50 की होगी मैं तेरा सहारा बनूं। हम दर तुम्हारा हूँ, दफ्तर में जा रहा हूँ 9 से 5 पीपीओ में मैं करता हूँ 7 घंटे कॉल पे बात। लाइफ चल रही है ऐसे जैसे रोज कोई बोले मुझे ऑन योर मार्केट सेट गो, लेकिन चेहरा मैं जब जब देखूं तेरा खुद को मैं बोलूं रिलैक्स ब्रो, क्योंकि लड़की है तू नेक्स्ट लेवल। तेरा लवर हूँ जैसे मैं चेक डोसेन, मेरा दिल बेचैन हो जाता है जब भी कोई आता है तेरे पास कोई तेरा फ्रेंड। मन तो करता है बना दूं भाई फैन तुम्हें, I don't know मुझे तुझसे इतना प्यार क्यों है। What? क्या बता दूं, क्या बता दूं, तेरे लिए जाना मैं आशिक वारा सा हूं। डरता हूं, डरता हूं, कभी किसी को ना बना ले अपना खाम खातू। क्या बता दूं, क्या बता दूं, तेरे लिए जाना मैं आशिक वारा सा हूं। डरता हूं, डरता हूँ, कभी किसी को ना बना ले अपना खाम खातू। इंट्रोवर्ट नेचर है मेरा, पहले करता ना बात, लेकिन तेरे केस में बेबी किया मैंने स्टार्ट। फर्स्ट माइल ना तू पास कर, ले जाऊंगा स्टारबक्स या कैफे कॉफी डे आके मिल मुझे सुबह 11:40 पे, फिर ले जाऊंगा तुझे कराने शॉपिंग में, और रात को चलेंगे फिर दोनों वॉकिंग पे। थोड़ा बंदा शौकीन मैं, तुझे बोर ना करूंगा, कभी कर दूंगा सीन चेंज। कोस तेरे लिए बहुत करता हूँ फील मैं, ओए सीरियसली बहुत करता हूँ, अगर मिली ना तू सोच कर मैं बहुत डरता हूँ। लव सॉन्ग्स करूं प्ले सेट पोस्ट करता हूँ, 5 साल हो गए तुझे फॉलो रोज करता हूँ। ओ क्या बता दूं, क्या बता दूं, क्या बता दूं। क्या बता दूं, क्या बता दूं, तेरे लिए जाना मैं आशिक वारा सा हूं। डरता हूं, डरता हूं, कभी किसी को ना बना ले अपना खाम खातू। क्या बता दूं, क्या बता दूं, क्या बता दूं। Coming up next. Pallo latke re maro, pallo latke, pallo latke re maro, pallo latke. Oh, meri zindagi tera ishq, yeah, meri bandagi tera ishq. Wow, what a performance! मतलब इसे कहते हैं धमाकेदार परफॉर्मेंस। आई एम श्योर ये इवेंट तो वर्चुअल है, बट आपको एक्सपीरियंस जितना लाइव आता है ना उतना ही आ रहा होगा, क्योंकि हमारे परफॉर्मर्स इतने धमाकेदार जो हैं। फिलहाल डांसिंग से चलते हैं थोड़ा सिंगिंग की तरफ, थोड़ा सुरीली सुरीली आवाज़ें आपको सुनाते हैं ताकि आप भी इनके साथ साथ गाएं, क्योंकि नाच तो आप चुके हैं, हंस भी चुके हैं, तो अब थोड़ा गाना हो जाए। मैं बताता हूँ हमारे अगले परफॉर्मर्स कौन है। Our next performers lined up for you, firstly, is the beautiful Jyotika Tangri. She's a famous playback singer and her songs have more than 400 million views. Can you imagine? She's also known for her famous song, Pallo Latke. I'm sure maine aapko Pallo Latke bataya, to aapko pata hai kaun hai Jyotika Tangri. To ek bar zordar taaliyan ho jaye for Jyotika Tangri. पिछे आंदा मेरी चाल बेंदा आई, चीरे वाले वेखदा आई वे मेरा लौंग वाचा।
पिछे पिछे आंदा मेरी चाल वेंदा आई पिछे पिछे आंदा मेरी चाल वेंदा आई जीरे वाले Yeah.
मैनू वेख वेख प्यार कर दी मैं तो सोने तेरे ते मर दी तेनू वेख वेख प्यार कर दी तेनू चढ़ के चुबारे तक दी मेरी अखा विच ख्वाब जगा के एक जीने दी आस जगा के मैं सोने माही जिंद लै गया सानू नहर वाले पुल ते बुला के वो सानू नहर वाले पुल ते बुला के ते खोरे माही किथे रह गया साडी अखा विच नींदरा उड़ा के वो साडी अखा विच नींदरा उड़ा के ते खोरे माही रह गया सानू नहर वाले पुल ते बुला के वो सानू नहर वाले पुल ते बुला के ते खोरी मन किथे रह गया बेईमान भी है ये हाँ अच्छी खासी
करती जावे ये शैतानी, खुद की कैसे करूं निगरानी, भूरी जावे नॉन स्टॉप मुझे डट डट के, पल्लो लटके रे मारो पल्लो लटके, पल्लो लटके रे मारो पल्लो लटके, जरा सा जरा सा जरा सा क्रेजी हो जवान मां, पल्लो लटके रे मारो पल्लो लटके, पल्लो लटके रे मारो पल्लो लटके, soon JK Yog Music. Coming soon, JK Yog Music. JK Yog Music will be releasing various forms of devotional music like bhajans, music for yoga and deep meditation music. JK Yog Music will be available on all digital platforms like iTunes, Spotify, Saavn, Gaana, Amazon Music, Wink, YouTube Music and many other platforms. Subscribe now to the JK Yog Music channel on YouTube. And next performer is none other than our producer saab, Harry Anand ji. I'll tell you that this man is a magician. 13-time award winner, including 3 MTV awards. He's also been nominated for the MTV Asia Awards. 23 films in multiple languages and also known as the remix king for his hits like Kanta Laga and Kaliyon Ka Chaman. Who can forget these two songs? So, zordar taaliyon se swagat karte hain Harry Anand. बारिशों में
मुझको तेरे इश्क में भिगा दे, कभी भीगे ना हो जितना बारिशों में, ये फलक ये फिजा ओ गवाह प्यार में, तुम करो आज मुझको प्यार इतना। Thank you.
देवा जान कदमा विच तर के बेरी बूरे वे वतन माहिदा दूरे वे जाना पहले बूरे वे गल सुन छलिया चोरा वे का दलाई चोरा
जहान की गहराई में सजदे में हर अश्क में तेरा ही अक्स शामिल हो धड़कने जब भी लेता है दिल इश्क में धड़कनों की हर ताल में तेरा ही नाम बिस्मिल हो जन्नत का एहसास तेरी जुल्फों के साए में While we illumine our houses on the outside, let us also ponder over the means for destroying darkness within our hearts. What performances, yaar! I'm sure aap log saath saath mein naach bhi rahe the, ga bhi rahe the. Lekin ab wo kehte hain na show ka climax aa gaya hai. To climax sabse important cheez hoti hai. To jaise filmon mein hota hai, agar ek climax acha na ho. तो फिल्म इनकम्प्लीट रहती है तो दिस शो इज ऑल्सो गोना बी इनकम्प्लीट विदाउट अ मैसेज फ्रॉम स्वामी मुकुंदानंद जी. स्वामी जी, मैं चाहूँगा कि आप अपने सारे डिवोटीज को प्लीज़ कुछ कहें. आई नो आज आप लाइव उनके साथ नहीं हैं, लेकिन ये वर्चुअल इवेंट आप ही के लिए हुआ है. एंड आई वुड लाइक यू टू शेयर योर स्पिरिचुअल थॉट्स विद ऑल योर डिवोटीज. यो ब्रह्माणं विदधाति पूर्वं यो वै वेदांश्च प्रहिणोति तस्मै तग्वं ह देवमात्मबुद्धिप्रकाशं मुमुक्षुर्वै शरणमहं प्रपद्ये. Heartiest greetings and best wishes to all the wonderful devotees on this momentous occasion of Radha Krishna Temple of Dallas and JK Yog's worldwide Diwali Gala 2020.
amongst all the Indian religious and cultural festivals, Diwali is the biggest around the globe. We all are aware of its historic reason. In the age of Treta, when Lord Ram, Mother Sita and Lakshman departed into the forest for 14 agonizingly long years, the city of Ayodhya was plunged into grief. Subsequently, when they returned, the residents were so jubilant on reuniting with the lords of their life that they illumined the entire city in welcome. That tradition continues till today. The word Deepavali comes from the roots Deep and Avali, meaning rose of lights. Traditionally, light has been understood as a symbol of knowledge, illumination, and enlightenment. That is why we pray, Asatoma Sadgamaya Tamasoma Jyotirgamaya. O Lord, lead us from darkness to the light, from falsehood to the truth. So while we illumine our houses on the outside to destroy the darkness there, let us also ponder over the means for destroying darkness within our hearts. What darkness is there within, you may ask? Well, there is. Once, a swan and an owl got into an altercation. The swan appreciated, "What a sunny, wonderful day it is." The owl said, "What are you talking about? This is not daytime. This is pitch dark night right now." The owl caught hold of the swan and dragged him into a cave on the mountainside where 30, 40 of his kind owls were residing. They all exclaimed, "What creature have you got here?" "Look, my dear brothers and sisters," said the owl, "this guy has got a problem in his head. He is claiming that this is daytime." Now all the owls got annoyed and came to attack the swan, who flew away to save his life and pondered on how people can look on the day as the night. But that is exactly what the Bhagavad Gita is pointing out. Ya nisha sarvabhutanam tasam jagarti sanyami. That which worldly people look on as daytime, the wise see as night. And what the wise consider as day, the worldly look upon as night. There was once a man who was walking by the side of a forest. It was evening time. He decided to walk in on this day. He had gone about 2 miles when the light started fading as the sun was setting. He decided to get out before it became dark. But before he could reach the edge, he found some ferocious creatures had appeared. He could recognize amongst them the wolves and the hyenas. To save himself, he turned around and started running deeper into the forest. In front was a witch standing. "Come here, I shall clasp you." "What is this?" he exclaimed. He turned perpendicular and started running. By now, it was dark. He did not realize a pit before him, and he fell headlong.
There was wine hanging from the tree. His feet got entangled in it, and he was upside down over the head of the pit. After a few moments, he came to his senses and found a snake was waiting below. "Fall down and I shall bite you." In the meantime, two mice came, one black colored and one white colored, and started nibbling on the branch from which the wine was hanging, to indicate this is not a permanent solution. And then some bees appeared and started stinging him on his face. In that precarious situation, it was discovered that this man was smiling. Now, philosophers got together and started pondering, how can anybody smile in such a situation? They looked up and discovered a beehive above. Some honey was dripping into his mouth. He was relishing it and saying, "The honey is so tasteful." He had forgotten the bees, the snake, the witch, and the creatures. You would say this guy was completely crazy. But the Vedas declare that this is exactly our situation in the Bhavatavi, the forest of material existence, where there is danger at every step. The animals that had started chasing this man, they are diseases that pursue us in life. Now cholesterol has become a problem. Now sugar count has gone up, and now it is BP. The witch standing ready to embrace is old age, who is willing to take us in its lap. As a poet said, "Jo aakar na jaye, wo budhapa dekha. Aur jo jaakar na aaye, wo jawani dekhi." The snake at the bottom of the pit is death, which is ready to finish our life itself. And that is why the saying in English, "As sure as death, this life is veritably dead end." The mice that had appeared and were nibbling on the branches are day and night. One by one, they are reducing our lifespan, throwing us towards the inevitable end. The bees that came stinging on the faces, they are numerous desires that arise and disturb our inner peace. Yet, the little bit of gratification we experience from the objects of the senses makes us forget it all, and we remain oblivious to our precarious situation. This is the ignorance of the darkness. That is why Lord Ram said, "Mohanisha sab sova nihara, dekhi sapna aneka prakara, janiye tab hi jiva jag jaga, jab sab vishaya vilas viraga." Just as somebody sees dreams in the sleeping state, similarly in the darkness of ignorance, the souls are dreaming, "I am a millionaire, I am a billionaire, I have a wonderful family and a house, and one day it is all gone." So how do we remove this darkness? Let us say there is darkness on the outside in Dallas because of the night time, and you wish to remove it by lighting lamps in the homes. The night still remains. Suppose there is no cloud in the sky. All stars are visible.
they cannot remove the night. Suppose further, the moon is also full, right up there. All these together are not sufficient to remove the night. And one sun arises, the night disappears. Raka pati shodash uahi tara gana samudaya sakal girinha tavalaya ravi binuratan jaya. In the Ramayana, Goswami Tulsidas writes that just like without the sun, the night does not disappear. Likewise, the ignorance of Maya will only disappear when we bring the light of the Supreme Divine Lord. And that should be the purpose of Diwali. Like we welcome Lord Ram into Ayodhya, we should welcome his love and his knowledge into our life and our hearts. This wonderful country, this great land of America, is a nation of immigrants. The only difference is some arrived here 4 centuries ago and some arrived here recently. Amongst the most recent immigrants to the USA are the Indians who started coming here in the 1960s. This first generation that arrived struggled greatly to maintain their culture and traditions, because then yoga and meditation were not yet buzzwords. Vegetarian diet was unheard of and unmentioned in the menus in restaurants. I asked some of these old timers that in retrospect, do you think you made a good decision to come to America? They say, Swamiji, here we found economic prosperity. We found professional accomplishment. But our biggest regret was that we lost our children. We could not retain them in the Indian culture. However, things started changing from when the Indians here began building temples. These temples became places for Indians to congregate in for celebrating their faith and practicing their religion. In these temples, the Indian children started receiving education in Indian values. They provided facilities for practicing pujas, marriages, worship ceremonies, and other rituals of our ancient Indian traditions. One of the most recent temples to adorn beautiful land of America is the Radha Krishna Temple of Dallas, which in a short span of 3 years has become a place of pilgrimage for Hindus in the whole state of Texas and beyond, who come here to drink from the fountain of devotion that emanates from the beautiful deities, to admire the magnificent Indian architecture and sculpture, to admire the beautiful inner decor of the temple, and so on. The phase two of the Radha Krishna Temple of Dallas, which is the center for Indian culture and education. Its plans were finalized last year. And as it was about to be executed,
Things changed with the pandemic. However, the brave and heroic volunteers who were supervising this project persisted, taking inspiration from Lord Ram himself, who utilized his 14 years in the forest to display divine pastimes, to bestow divine love on the devotees, and to give darshan to Shabri and the others. This project is on course to be completed before Navratri next year. And there is no doubt about it that from the Center for Indian Culture and Education, for centuries to come, our Indian values, beliefs, faiths, knowledge will be broadcast and celebrated all around the Western Hemisphere and the whole world. I would like to express my heartfelt appreciation to everyone who has joined us on this occasion of the Diwali Gala 2020 of the Radha Krishna Temple of Dallas and JK Yog. Boliye Siyavara Ramachandr ki jai. Jagat Guru Shri Kripaluji Maharaj ki jai. Deepavali Mahotsav ki jai. Are delighted to celebrate Radha Krishna Temple Phase 2 Bhumi Pujan with all the devotees around the world.
Thank you, Swami ji. Thanks a lot. Those were really, really wise words, and I'm sure हम सब आपके words को follow करेंगे, and follow करना भी चाहिए, क्योंकि whatever you've said makes a lot of difference. जो लोग हमें आज घर बैठे देख रहे हैं, guys, these are definitely tough times, and we all are trying to make this work somehow. I know it's not easy, but it's never been easy. It's always been hard work. तो मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ गाइज जस्ट फॉलो द कोविड रूल्स, बिकॉज कोविड इज़ नॉट गॉन येट. द वैक्सीन इज़ ऑन इट्स वे, बट जब तक वैक्सीन नहीं आती है तब तक प्लीज़ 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 वेयर योर मास्क एंड प्लीज़ कीप दैट डिस्टेंस दैट द गवर्नमेंट इज़ बीन टॉकिंग अबाउट. स्वामी जी ने भी आपको अभी इतनी सारी चीज़ें बताई. इट्स फॉर योर ओन सेफ्टी एंड फॉर योर फैमिली सेफ्टी. डू इट फॉर योर सेल्फ, डू इट फॉर योर पीपल हु लिव अराउंड यू, योर फ्रेंड्स, योर फैमिलीज एंड अदर पीपल. हम इंडिया में कहते हैं ना कि दो गज की दूरी बहुत है ज़रूरी, तो प्लीज़ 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 ध्यान रखें. हैव अ फैबुलस ईयर. फेस्टिवल्स आने वाले हैं, फेस्टिवल्स मनाएं, लेकिन थोड़ा ध्यान से मनाएं. हैप्पी दिवाली वंस अगेन. दिस इज करण भाई साइनिंग ऑफ. टेक केयर. बाय बाय. सिया.